तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है निशांत और स्वागत है आपका हमारे चैनल मेकनॉलेज में। और आज की इस वीडियो में हम सीओपी पे न्यूमेरिकल करेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हम ऑलमोस्ट 4 से 5 न्यूमेरिकल करेंगे, 2 वीडियो होगी न्यूमेरिकल पे। तो चलिए पहला पार्ट जो है न्यूमेरिकल का उसको मैं शुरू करता हूँ। और ये 5वीं वीडियो है रेफ्रिजरेशन की, आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, रेफ्रिजरेशन की प्लेलिस्ट में। देखिए इसमें क्या है, क्वेश्चन में क्या दे रखा है, अ पंप ऑपरेटिंग ऑन कार्नोट साइकिल पंप हीट फ्रॉम अ रिजर्वायर एट 300 केल्विन टू अ रिजर्वायर एट 600 केल्विन, फाइंड सीओपी। देखिए आप पहले इसको मतलब वीडियो को रोकिए और आप खुद से प्रैक्टिस करिए। अगर आपको राइटिंग में कहीं भी दिक्कत हो रहा है तो मैंने क्वेश्चन पढ़ दिया, आप सुन सकते हो। तो देखिए इसको आप बनाइए एक बार। तो चलिए मैं शुरू करता हूँ। देखिए इसमें देख क्या रखा है, सबसे पहले ये डायग्राम बनाने की आदत डालिए। ऐसा डायग्राम अगर आप बनाने लगे तो आपको मैक्सिमम 10 सेकंड 20 सेकंड लगेंगे और क्वेश्चन तुरंत सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, ऐसा डायग्राम आप जो मैंने बनाया था पिछले वीडियो में, ऐसा आप बनाने की आदत डालिए। ठीक है, देखिए ये T1 है, ये T2 है, ये हीट पंप है। ठीक है, T1 ग्रेटर देन T2 होगा। ये क्या है, हीट पंप है, आपका हीट पंप है। ठीक है, ये आप वर्क इनपुट हो गए यहाँ पे। अब देखिए इसमें कुछ आपको वर्क इनपुट का जरूरत भी नहीं है। सीओपी बोला है, कौन सा साइकिल है, देखिए ऑन अ कार्नोट साइकिल। कार्नोट साइकिल आइडियल साइकिल है, यानी आइडियल साइकिल पे वर्क कर रहा है। और टेम्परेचर की लिमिट आपको दे के रखी गई है। जो आपका हाईएस्ट टेम्परेचर है वो कितना है, 600 केल्विन। 600 केल्विन, आपको ज़्यादा पढ़ना ही नहीं है कि रिजर्वायर ये है रिजर्वायर वो है, सीधा देखना है आइडियल साइकिल है या नहीं है। ठीक है, आइडियल साइकिल है। ठीक है, अब आप T1 T2 लगा सकते हो। हायर टेम्परेचर कितना है, 600 केल्विन। लोअर टेम्परेचर कितना देर का रखा है, 300 केल्विन। ठीक है, 300 केल्विन। अब देखिए इसमें सीओपी पूछा है, तो सीओपी इक्वल टू क्या आ जाएगा, सीओपी इक्वल टू डिजायर्ड इफेक्ट, यहाँ वाला था, यहाँ वाला हीट था, तो यहाँ वाला हीट के इक्विवेलेंट कौन सा है, T1, यहाँ वाला हीट पंप का। तो यानी कि T1 डिवाइडेड बाय इस दोनों का डिफरेंस। ठीक है, T1 माइनस T2। देखिए T1 कितना है, T1 है 600 केल्विन, डिवाइडेड बाय दोनों का डिफरेंस 600 माइनस 300 आ गया 300, ये कटा 2, यानी कि सीओपी कितना आ गया, 2। इसी तरह बनाना है। अगर इसी सेम क्वेश्चन में कार्नोट साइकिल हटा के अ पंप ऑपरेटिंग ऑन अ साइकिल कर देता, कार्नोट साइकिल हटा देता। ठीक है, ऑन अ साइकिल पंप हीट फ्रॉम अ रिजर्वायर एट 300 केल्विन टू अ रिजर्वायर एट 600 केल्विन। और ये 300 केल्विन के इक्विवेलेंट कितना हीट रिजेक्ट कर रहा है। ठीक है, मतलब 300 केल्विन के इक्विवेलेंट यहाँ पे मान लीजिए Q2 होता और यहाँ पे मान लीजिए Q1 होता। यहाँ पे Q2 का वैल्यू दे दिया गया, मान लीजिए 25 किलो जूल। ठीक है, 25 किलो जूल। और आपको Q1 का वैल्यू भी 600 केल्विन के इक्विवेलेंट, देखिए यहाँ पे मैं बना दे रहा हूँ। यहाँ पे 600 केल्विन पे कितना हीट रिजेक्ट कितना हीट दे रहा है 600 केल्विन पे, ये भी आपको दे दिया गया है। ठीक है, ये भी Q1 Q2 का वैल्यू दे दिया गया है। Q1 का वैल्यू आपको दे दिया गया मान लीजिए 125। ठीक है, 125। अब आपसे अगर पूछ दिया कि इसका सीओपी फाइंड करो, ठीक है, देखिए टेम्परेचर भी दिया गया है और इसके इक्विवेलेंट कितना हीट है, जो हीट है इसके इक्विवेलेंट कितना हीट है वो भी दिया गया, हीट रिजेक्टेड हीट एडिशन सब दिया गया है। अब आपको सीओपी बोल दिया गया, अब जो लगाएगा नहीं ये 1 माइनस T2 बाई T1, बस गया, उसका नंबर गया, समझिए। तो अब आपको क्या करना है, सीओपी कैसे फाइंड करना है, सीओपी इक्वल टू T1 के जगह पे, T1 के जगह पे क्या हो जाएगा यहाँ पे, हाँ हीट पंप है ना, हाँ T1 की जगह पे क्या होगा, Q1 होगा। ठीक है, Q1 डिवाइडेड बाय Q1 माइनस Q2, जो मैंने COP का फॉर्मूला आपको बताया था, Q1 डिजायर्ड इफेक्ट बाय वर्क इनपुट, तो वर्क इनपुट क्या आ जाएगा, Q1 माइनस Q2। ठीक है, तो Q1 माइनस Q2। अब आपको Q1 कितना दिया हुआ, तो इस 600 केल्विन के इक्विवेलेंट कितना दिया, 125। ठीक है, 125 डिवाइडेड बाय Q1 माइनस Q2 125, इसका इक्विवेलेंट 25 दिया हुआ है। 125 माइनस 25 यानी कि आपका हो गया 100, यानी कि आपका हो गया 1.25 COP ऑफ हीट पंप। ऐसे करके बनाना है, ये नहीं कि हाँ सीधा लिए T1 T2 लगा दिए, वो गलत हो जाएगा। तो चलिए इस पे दूसरा क्वेश्चन करते हैं। देखिए क्वेश्चन में क्या है, दूसरा क्वेश्चन जो है उसमें क्या है, अ मशीन वर्किंग ऑन अ कार्नोट साइकिल ऑपरेट्स बिटवीन 305 केल्विन एंड 260 केल्विन। ठीक है, 260 केल्विन। डिटरमाइन व्हेन इट is operated as, पहला
रेफ्रिजरेशन मशीन, दूसरा हीट पंप और तीसरा हीट इंजन। देखिए ये क्वेश्चन तो बहुत आसान है क्योंकि मैं ऑलरेडी उस पर काफ़ी मेहनत किया था पिछले वीडियो में बताने का, आपको काफ़ी मैं बताया था। ठीक है, आसान पड़ेगा, चलिए देखते हैं, सीधा निकाल लेते हैं। ठीक है, सबसे पहले रेफ्रिजरेशन मशीन बोला गया है कि देखिए ये लिमिट दिया गया है आपको। कोई हीट इंजन है जो कि मान लीजिए कोई मशीन है, हीट इंजन सॉरी गलती से बोल दिया, कोई मशीन है जो कि कार्नोट साइकिल, देखिए बस ये वाला मेन है, कार्नोट साइकिल पे वर्क कर रहा है और ऑपरेट कितना पे कर रहा है, उसकी टेम्परेचर लिमिट दे दी गई है। तो सबसे पहले ये डायग्राम बना लीजिए। ठीक है, ये आपको कितना है, मान लीजिए T1 है। ठीक है, T1 है, ये आपका T2 है। ठीक है, बीच में इंजन है। ठीक है, पहले केस में क्या है, इंजन अगर रेफ्रिजरेशन मशीन है, देखिए T1 का वैल्यू आपको दिया गया है 305 केल्विन, T2 के वैल्यू कितना दिया गया है 260 केल्विन। देख रहे हैं कितना आसान है। अब आपको पूछा गया कार्नोट साइकिल है, कार्नोट साइकिल क्या है, आइडियल साइकिल है, तो आपको टेम्परेचर वाला फॉर्मूला लगाना है। ठीक है, क्योंकि आपको हीट नहीं दिया गया, टेम्परेचर वाला फॉर्मूला लगाना है। तो देखिए आसानी से आप निकाल सकते हो। यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका COP, ये रेफ्रिजरेटर है तो COP ऑफ रेफ्रिजरेटर पूछा है, तो रेफ्रिजरेटर COP ऑफ रेफ्रिजरेटर आपका क्या हो जाएगा, ये वाला टेम्परेचर। ठीक है, ये वाला डिजायर्ड इफेक्ट इसका ये होगा, यानी 260 डिवाइडेड बाय इस दोनों टेम्परेचर का डिफरेंस 305 माइनस 260। ठीक है, 260 ये तो फाइंड हो जाएगा। देखिए पहला कार्नोट साइकिल दिया हुआ आइडियल साइकिल, तो टेम्परेचर का फॉर्मूला लगाएंगे। अगर ये आइडियल साइकिल नहीं देता और हीट देता, मान लीजिए आइडियल साइकिल नहीं देकर सिर्फ कार्नोट साइकिल नहीं देकर सिर्फ साइकिल देता और हीट देता, तो हम वो जैसे मैंने बताया कि हीट वाला मतलब 1Q2 बाय Q1 माइनस Q2 लगाते हैं। ठीक है, इसमें निकाल लेते हैं COP ऑफ हीट पंप। COP ऑफ हीट पंप, हीट पंप के लिए कौन सा, ये वाला इफेक्ट हो जाएगा, यानी कि 305 केल्विन, 305 बाय 305 माइनस 260। ठीक है, उसी तरह से COP ऑफ आपका हीट इंजन। ठीक है, हीट इंजन, ये हीट पंप हो गया। ठीक है, सेकंड केस के लिए हीट इंजन इक्वल टू हीट इंजन के लिए क्या होता था 1 माइनस Q2 बाय Q1, यानी कि Q1 माइनस Q2 सॉरी हाँ Q1 माइनस Q2 बाय Q1, यानी कि T1 माइनस T2 बाय T1। ठीक है, बस इसी को पुट कर दीजिए। T1 305 माइनस T2 कितना है 260 बाय आपका 305। ठीक है, 305 ये वैल्यू फाइंड हो जाएगा। और हम इसमें न्यूमेरिकल करते हैं और इस वीडियो को करते हैं फिनिश, क्योंकि टाइम भी बहुत ज़्यादा हो जाएगा नहीं तो, और अगले वीडियो में हम और 2 न्यूमेरिकल देख लेंगे। तो चलिए तीसरा नंबर शुरू करते हैं। तो देखिए ये तीसरा क्वेश्चन है। ठीक है, थर्ड क्वेश्चन है और विश्वास मानिए ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इससे आपका रेफ्रिजरेशन का कॉन्सेप्ट भी बहुत सारा क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए मैं शुरू करता हूँ इस क्वेश्चन को। देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि ऑपरेटिंग टेम्परेचर ऑफ कोल्ड स्टोरेज इज -2 डिग्री सेंटीग्रेड फ्रॉम सराउंडिंग एम्बिएंट ऑफ 40 डिग्री सेंटीग्रेड। ठीक है, मतलब कोल्ड स्टोरेज का आपको टेम्परेचर देकर रखा गया -2 डिग्री सेंटीग्रेड और आपको हॉट चेंबर का टेम्परेचर 40 डिग्री सेंटीग्रेड देकर रखा गया है। अब बोला गया है एम्बिएंट टेम्परेचर। ठीक है, एम्बिएंट टेम्परेचर यानी हॉट बॉडी जो है उस क्या है, एम्बिएंट है। अब क्या है, हीट लीक्ड इनटू द कोल्ड चेंबर इज 30 किलोवाट, यानी कि जो हीट है वो बाहर से आ रही है कोल्ड टेम्परेचर में 30 किलोवाट। मैं सब कुछ समझा दूंगा। इफ द एक्चुअल COP ऑफ प्लांट इज 1/10 ऑफ मैक्सिमम COP, देखिए यहाँ पे एक्चुअल और मैक्सिमम आ गया है। ठीक है, तो व्हाट विल बी द पावर रिक्वायर्ड टू मेंटेन कोल्ड स्टोरेज टेम्परेचर एट 2 डिग्री सेंटीग्रेड। ठीक है, आप क्वेश्चन बता लीजिए, मैं बताना शुरू करता हूँ। देखिए रेफ्रिजरेशन का काम क्या है, बॉडी को बस ठंडा करना नहीं, बॉडी को बस ठंडा करना नहीं होगा, बॉडी का टेम्परेचर को मेंटेन रखना भी है। जैसे मान लीजिए आप एक आइसक्रीम ले आए। ठीक है, मान लीजिए आप एक आइसक्रीम ले आए, उसका टेम्परेचर है, मान लीजिए ये आपने आइसक्रीम लाया, ये हो गया आपका आइसक्रीम। ठीक है, ये हो गया आपका आइसक्रीम, इसका टेम्परेचर है -5 डिग्री सेंटीग्रेड। ठीक है, -5 डिग्री सेंटीग्रेड। अब आप इसको जैसे ही एटमॉस्फेयर मान लीजिए जैसे हाथ में रखे हो तो क्या हो रहा है, एटमॉस्फेयर से इसमें हीट जा रहा है, एटमॉस्फेयर से इसमें हीट जा रहा है, एटमॉस्फेयर से इसमें हीट जा रहा है। अगर आप चाहते हो कि एटमॉस्फेयर से हीट ना जाए तो आप क्या करते हो, रेफ्रिजरेशन में मतलब कि ये आप इवापोरेटर में रख देते हो या फिर जहाँ भी मतलब रख देते हो, जहाँ भी क्या इवापोरेटर में रखोगे जाके
रेफ्रिजरेशन में, आपका जो फ्रिज होगा उसके इवेपोरेटर में रख दिए, फ्रिज में रख दिए। फ्रिज क्या करता है, देखिए बाहर से जो हीट आ रही है, जैसे जितना अमाउंट में हीट आ रही है, मान लीजिए इसको -5 डिग्री सेंटीग्रेड पे मेंटेन रखना है अगर फ्रिज को, तो फ्रिज क्या करेगा, जितनी हीट बाहर से आ रही है उतनी अमाउंट में हीट एक्सट्रैक्ट कर लेगा, उतना अमाउंट का हीट ले लेगा इवेपोरेटर। जैसे कि मैंने आपको बताया था ना, वो ये देखिए ये वाला जो स्टेज था 4 से 1 का, अगर आपको याद हो तो, ठीक है, अगर आपको याद है, ये देखिए ये ऐसा बनता था, ठीक है, ऐसा था, ये 4 से 1 ये रेफ्रिजरेंट इफेक्ट देता था। तो जितना ये बॉडी से हीट जो एब्जॉर्व करता था ना, तो ये कितना अमाउंट का हीट एब्जॉर्व करेगा, तो जितना अमाउंट का हीट एम्बिएंट से आ रहा है अगर उतना एब्जॉर्व कर लेगा तो उसका टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा। देखिए ना, मान लीजिए जितनी टेम्परेचर मेरे अंदर बाहर से आ रही है, ठीक है, टेम्परेचर बोल दिया, हीट जितनी बाहर से आ रही है अगर उतनी मैं हीट रिलीज कर दूं तो मेरा टेम्परेचर क्या रहेगा, कांस्टेंट। तो इसको भी कांस्टेंट टेम्परेचर पे मेंटेन रखने के लिए क्या करना होगा, जितना हीट बाहर से आ रहा है उतना हीट रिलीज करना होगा, ठीक है। तो ये आपका हो गया रेफ्रिजरेशन का फंक्शन। तो रेफ्रिजरेशन क्या करता है, बस बॉडी को ठंडा नहीं करता है, बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन भी करता है, ठीक है, इस तरह से। तो इस क्वेश्चन में दे क्या रखा गया है कि कोई 2 स्टोरेज है, पहले 2 स्टोरेज बना लीजिए, ठीक है, 2 स्टोरेज बना लीजिए, ठीक है, ये आपका हो गया 2 स्टोरेज। ये मान लीजिए T1, ये T2, ये T2 जो दिए रखा कोल्ड है, ठीक है, ये इसका टेम्परेचर है -2 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, -2 डिग्री। अब यहाँ T2 गलती से भी -2 मत पुट कर दीजिएगा, ठीक है, इसको केल्विन में चेंज करके यहाँ पुट करिएगा, क्योंकि जो आपका साइकिल है, ठीक है, आपका जो साइकिल है वो कैसा है, ठीक है, हाँ कैसा भी हो, मैक्सिमम COP तो पहले आपको फाइंड करना पड़ेगा। मैं आपको सब क्वेश्चन समझा रहा हूँ। जो T2 जो भी फाइंड कर, T2 जो भी रहेगा, T2 T1 ये सारे को केल्विन में चेंज कर लीजिएगा। तो केल्विन में कितना आ जाएगा आपका 273 -2, देखिए 1 डिग्री 273 होगा 0 में, तो इसका कितना हो जाएगा -2 यानी कि 271 केल्विन, ठीक है। T1 40 डिग्री यानी कि 273 + 40, ठीक है, केल्विन में चेंज हो गया। देखिए केल्विन में चेंज कर लिया। अब उसके बाद देखिए ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर क्वेश्चन में क्या बोल के रखा गया है कि ये जो है ये -2 डिग्री सेंटीग्रेड पे है और ये है 40 डिग्री सेंटीग्रेड पे है। अब क्या हो रहा है, बाहर से जो है वो 30 किलोवाट की हीट आ रही है, 30 किलोवाट, ठीक है, 30 किलोवाट की हीट बाहर से आ रही है। अब बोला गया है कि इसका जो COP है, इस साइकिल की जो COP है वो 1/10 है मैक्सिमम COP का। इसका कुछ मैक्सिमम COP होगा, ठीक है, मैक्सिमम COP कब होगा, जब हम T1 और T2 का यूज करेंगे तो मैक्सिमम COP निकल जाएगा। मतलब आइडियल केस लेके चल रहे हैं मैक्सिमम COP, लेकिन इस साइकिल का COP कितना है, 1/10 है मैक्सिमम COP का, और इसमें बाहर से जो हीट है वो 30 किलोवाट आ रही है, ठीक है। तो आपको बोला गया है कि व्हाट विल बी पावर रिक्वायर्ड टू मेंटेन कोल्ड स्टोरेज टेम्परेचर एट -2 डिग्री सेंटीग्रेड। अगर आप चाहते हो कि T2 का टेम्परेचर मेंटेन रहे -2 पे, तो आपको कितना वर्क करना पड़ेगा, यहाँ पे आपको वर्क डन निकालना है, आपको कितना वर्क करना पड़ेगा, कितना इसको पावर देना होगा, ठीक है, कि T2 का टेम्परेचर मेंटेन रहे। समझ में आया क्वेश्चन ये है कि आपको T1 T2 का टेम्परेचर दे के रखा गया, और T2 का टेम्परेचर, अब देखिए मैं बताया ना, मान लीजिए आइसक्रीम है तो इसमें क्या होगा, बाहर से हीट आएगा, तो जो बाहर से हीट आ रहा है T2 के पास वो है 30 किलोवाट के आसपास। अब आपको T2 को मेंटेन रखना है, तो T2 को मेंटेन रखना है तो आपको रेफ्रिजरेशन इफेक्ट, मतलब रेफ्रिजरेशन लगाना होगा ताकि हीट एक्सट्रैक्ट हो सके इससे T2 से, क्योंकि हीट आ रहा है तो उतना अमाउंट नहीं, तो यानी कि आपको Q2 मान लीजिए अमाउंट हीट एक्सट्रैक्ट किया, Q2 इक्वल टू कितना हो जाएगा 30 किलोवाट। देखिए इस क्वेश्चन में यही है छुपा हुआ, जो मैंने बताया ना कि जितना अमाउंट का हीट आप आ रहा है उतना ही अमाउंट का हीट एक्सट्रैक्ट करेंगे तो इसका टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा। तो 2 डिग्री पे रखने के लिए आपको देखिए Q2 दे के नहीं रखा गया कि इसका टेम्परेचर कितना, बस आपको स्टेटमेंट ऐसा दिया गया है कि इनटू कोल्ड चैम्बर इज 30 किलोवाट, यानी हीट आ रहा है, जो हीट लीक हो रहा है एटमॉस्फेयर से वो 30 किलोवाट है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं साफ साफ बनाता हूँ, ठीक है। तो ये आपका हो गया 271 और ये आपका हो गया 273, और Q2 का वैल्यू कितना दे रखा है यहाँ Q2, यानी कि डिजायर्ड इफेक्ट कितना देकर रखा है 30 किलोवाट, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, इसका पहले तो आप वर्क निकालना है, तो वर्क कैसे निकालिएगा, तो पहले तो आपको जो स्टेटमेंट ये देकर रखा गया मैक्सिमम COP कैसे निकालिएगा, देखिए मैक्सिमम COP इक्वल टू आपका कितना आ जाएगा, मैक्सिमम COP इक्वल टू, देखिए मैक्सिमम COP कैसे निकालिएगा, तो 271
डिवाइडेड बाय 273 प्लस 40, 273 प्लस 40 हो जाएगा आपका ये मतलब हाँ 273 प्लस 40 हो जाएगा आपका 313, ठीक है 300 आपका हो गया 13 और ये आ गया आपका माइनस 271, ठीक है। आप मैक्सिमम सीओपी निकाल लीजिएगा। मैक्सिमम सीओपी आपका आएगा जाएगा 6.25 के आसपास आएगा, ठीक है। तो 6.25 के आसपास आएगा आपका मैक्सिमम सीओपी। अब देखिए एक्चुअल सीओपी जो है, जो एक्चुअल सीओपी ऑफ प्लांट है वो 1/10 है, यानी कि एक्चुअल सीओपी क्या हो जाएगा, एक्चुअल सीओपी इक्वल टू इसका कर दीजिए यानी कि 1/10 इंटू 6.25। ये देख लीजिएगा 6.25 आ रहा है कि नहीं, शायद मुझे वैल्यू याद नहीं है, लेकिन ये आपका आ जाएगा एक्चुअल सीओपी आ जाएगा आपका 0.625। अब देखिए एक्चुअल सीओपी, अब ये एक्चुअल सीओपी, अब एक्चुअल सीओपी का फॉर्मूला क्या होगा, देखिए ध्यान दीजिएगा। एक्चुअल सीओपी आ गया, अब इसका कोई यूज नहीं है इधर का। देखिए एक्चुअल सीओपी इक्वल टू डिजायर्ड इफेक्ट, देखिए एक्चुअल केस में वो T1 T2 मत लगा दीजिएगा, क्योंकि T1 T2 किसके लिए है, जब केस आइडियल हो तो मैक्सिमम सीओपी के लिए T1 T2 था। डिजायर्ड इफेक्ट बाय वर्क इनपुट, ठीक है डिजायर्ड। अब हमको वर्क इनपुट फाइंड करना है, एक्चुअल सीओपी आपको दिया हुआ है, डिजायर्ड इफेक्ट आपको पता है, डिजायर्ड इफेक्ट कितना है 30 किलोवाट है, तो यहाँ पे 30 किलोवाट रखिएगा, ठीक है। और वर्क इनपुट यानी वर्क इनपुट आपको फाइंड करना है, ठीक है। तो वर्क इनपुट इक्वल टू क्या हो जाएगा, डिजायर्ड इफेक्ट यानी कि 30 किलोवाट बाय एक्चुअल सीओपी। एक्चुअल सीओपी क्या हो जाएगा आपका 0.625। इसका यूनिट क्या होगा, वर्क डन, वर्क इनपुट का यूनिट क्या हो जाएगा, देखिए इसका तो सीओपी का तो कोई यूनिट होता नहीं है, सीओपी यूनिटलेस मतलब कोई यूनिट नहीं होती है सीओपी की, और इसका यूनिट कितना है 30 किलोवाट है, तो यानी कि वर्क इनपुट इक्वल टू 30 किलोवाट। और देखिए ये पावर की यूनिट है, किलोवाट क्या है, पावर है, ठीक है। किलोवाट क्या होता है, किलो जूल पर सेकेंड, ठीक है किलो जूल, यानी कि वर्क बाय टाइम को हम लोग पावर कहते हैं, ठीक है। यानी कि पावर आपका निकल गया, वर्क इनपुट निकला, यानी उतना ही पावर होगा आपका। तो आई थिंक आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। छोटा छोटा मिस्टेक जो है वो नहीं करना है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। और ठीक है, अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो करना लाइक, चैनल को करना सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करना है।